जिस चीज को भी खुदा के महान अजीम तरीन आशिक मौलाना जलालुद्दीन रूमी का नाम लेकर छू लिया जाता है, वे खुदा की रहमत से सोना बन जाती है। इस सूरज की सुनहरी रोशनी जब लोगों पर पड़ती है तो उनके दिल, उनके इरादे, उनकी कोशिशें, सब कुछ उस अल्लाह की रहमत से नूरानी हो जाते हैं। रूमी की गज़लों में एक अजब खूबसूरती है। गज़लों के भाव के कई पहलू हैं। इबादत और नसीहत से भरा, खुशी और गम से भरा, शांत और उत्तेजना से भरा, संजीदा और शोक। चाहतें हमें इस दुनिया से बांध कर रखती हैं और हकीकत को जानने से रोकती हैं। आज़ादी की उड़ान। जब तू मुर्दा बनेगा तब तू रूह के जहान को देख पाएगा। जब तू वापस जिंदा होगा तब तू जिंदगी को जान पाएगा। जो कोई मुर्दा होकर दोबारा वापस आ जाता है, वे इदरीस की तरह आलमे गैब को जान लेता है और रूहानी मंजिलों के बारे में समझाता है। हमें बता कि तू किस रास्ते से दुनिया को छोड़ता है और वहां से किस पोशीदा राह से तू वापस आता है। ये राह है कि जिसमें तमाम रूहें हर रात शहर दर शहर उड़ान भरती हैं और रात के वक्त पिंजरे परिंदों से खाली हो जाते हैं। जब किसी परिंदे के पैर बंधे हों तो वे दूर तक नहीं उड़ सकता। वे सदा चक्कर ही काटता रहता है, आसमां तक पहुंच नहीं सकता और दीनों ईमान से दूर रह जाता है। अगर उसके पैरों का फंदा मुर्दा होने से कट जाए, उसकी उड़ान बुलंद और लंबी हो जाती है। उसे हकीकत का दीदार हो जाता है और हर चीज का राज उस पर खुल जाता है। खामोश रह, पंख मिलते हैं खामोशी के जहां में। बातों का ढोल मत पीट कि लफ्जों का ढोल खाली होता है। कौन है जो तेरी रजा का गुलाम नहीं? कौन है जो तेरे दीदार में मस्त नहीं? कहाँ है वे जिसके गम की वजह
तेरी जुदाई नहीं, या जिसकी खुशी की वजह तेरी करीबी नहीं। कहाँ है वे कंजूस हाथ जो तेरे काबू में नहीं? कौन सी मेहरबानी है जो तुझसे अता हुई नहीं? कहाँ हैं वे सुर्ख लब जो तेरी खान से नहीं? कहाँ है ऐसा दौलतमंद जो तेरे दर का भिखारी नहीं? तेरी सारी सिफात मौजूद है हर रूह में, तेरे हुक्म के बिना बंद या खुले ऐसी एक भी रग नहीं। ये दो जहान हैं तेरे दो हाथों की तरह, तू ही है सबकी जान, कोई हाथ क्या दे सकता है जब तक तेरी बख्शीश हो नहीं। वजूद के इस बाग में किसकी नजर ने गुलाब का नाच देखा, अगर उसमें तेरी रजा नहीं। लोगों के जुल्म से गाफिल रोता चिल्लाता है, लेकिन लोग तेरे हाथ की छड़ी के सिवा कुछ नहीं। सारी छड़ियों में हरकत तेरी वजह से है, तेरी हर छड़ी दर्द और उसकी दवा के सिवा कुछ नहीं। सजा देने के लिए उस्ताद कौन सी छड़ी इस्तेमाल करता है? कौन है जो तेरे हुक्म से बंधा नहीं? कुत्ते की तरह वे तेरी छड़ी को काटते हैं, उन्हें तेरी दी हुई सजा की समझ नहीं। लोगों के जिस्मानी दुख और तकलीफ सिवा तेरी इबादत या गुणगान के मिटते नहीं। अगर तुम एक छड़ी तोड़ दो तो क्या उसे छड़ियों की कमी है? 2-3 छड़ियां तोड़ने से रिहाई मिलती नहीं। अपने रंजो गम से भागकर यूनुस एक मछली के अंदर रहा, लेकिन जाए कहाँ? कौन सी जगह तेरी नहीं? बस कर, एहतियात से काम ले। यूनुस की तरह मुसीबत मत मोल ले। तकदीर से जंग कर पाना तेरे बस में नहीं। खुदा के करम से हम पर रहमत होती है, ये हम अपने कर्मों से या करने से नहीं पा सकते। सुर्ख गुलाब की तरह तू जाता है एक हाथ से दूसरे हाथ, शराब की तरह कर देता है लोगों को तू मस्त मस्त। जब तेरे बाजू को खुदा की कमान मिली, दुनिया के चक्कर से तेरा तीर निकल गया। तेरी गैरत ने कहा जा, निकलने की कोई राह नहीं। तेरी रहमत ने कहा आजा, है, हाँ है।
तू रहमत का दरिया है, मैं हूँ उसकी मछली। तेरी गैरत बन गई है मेरे लिए एक कांटा कांटा। चूंकि तेरा मरहम जख्मी को तलाशता है, मुझे गम नहीं गर तेरा कांटा मुझे जख्म दे। ए महबूब, तू जो मेरी सांस से भी नजदीक है, मैं सांस भी नहीं लेता तेरे सामने, गर लेता हूं तो होले होले। हालांकि यूसुफ अकेला और भेड़िए सो थे, खुदा के करम से वे बच गया। हमारे शहर में मस्त होकर सैर कर, क्योंकि बादशाह के हुक्म से चोर और कोतवाल दोनों बंधे हैं। अपनी जान को तेरा गुलाम बनाकर मतवाले तुझे सलाम कर रहे हैं। उनकी मस्ती है तेरे जाम से कि मस्ताने तुझे सलाम कर रहे हैं। मैं इश्क में और ज़्यादा बेपर्दा हो गया, अपने हम राहियों से ज़्यादा बेगैरत हो गया। दिल बरों में ज़्यादा खुशबाश बन गया कि मस्ताने तुझे सलाम कर रहे हैं। इस रूहानी हंगामे को देख, इस तूफानी सैलाब को देख, इस इलाही आफताब को देख कि मस्ताने तुझे सलाम कर रहे हैं। कोई मुझ पर जादू कर सकता है, कोई मुझे तौबा करने के लिए कह सकता है, कोई मेरी तरह पैरों के बगैर चल सकता है कि मस्ताने तुझे सलाम कर रहे हैं। ए आरजू, उस पर्दे को जल्दी उठा। मैं उस एक के सिवा किसी को नहीं जानता कि मस्ताने तुझे सलाम कर रहे हैं। ए मीठी बारिश वाले बादल आ, ए यारों की मस्ती आ, ए शाहे दगाबाज आ कि मस्ताने तुझे सलाम कर रहे हैं। हैरान हो जा, बेरंज हो जा, वीरान हो जा, खजाने से भरपूर हो जा। उस दायमी दौलत का तोल बन जा कि मस्ताने तुझे सलाम कर रहे हैं। तेरी वजह से शहर है ज़ेरो ज़बर, सब हैं बेखबर, सब हैं बाखबर। तूने दिल को बना दिया साहिब को देखने वाली नजर कि मस्ताने तुझे सलाम कर रहे हैं। चांद जैसे खूबसूरत चेहरे वाले उस शहजादे से कह दो, जादू करने वाली उस
आँख से कह दो, उस खुश मिजाज बादशाह से कह दो कि मस्ताने तुझे सलाम कर रहे हैं। उस हंगामे के शहजादे से कह दो, उस जोश उस दीवानगी से कह दो, उस सदाबहार सरों से कह दो कि मस्ताने तुझे सलाम कर रहे हैं। जहाँ किसी को अपने वजूद का होश नहीं, वहाँ होता सिवा एक मस्त के और कोई नहीं। वहाँ न कोई राह है न ईमान, कि मस्ताने तुझे सलाम कर रहे हैं। उस बेमिसाल जान से कह दो, उस मजनू के फंदे से कह दो, उस छुपे हुए मोती से कह दो कि मस्ताने तुझे सलाम कर रहे हैं। उस आदम के जाल से कह दो, उस आलम की जान से कह दो, उस यार उस हमदम से कह दो कि मस्ताने तुझे सलाम कर रहे हैं। उस नीले समंदर से कह दो, उन चश्मे बीना से कह दो, उस सिनाई पहाड़ से कह दो कि मस्ताने तुझे सलाम कर रहे हैं। मेरी तौबा जलाने वाले से कह दो, मेरा चोगा सिलने वाले दर्जी से कह दो, मेरे दिन के नूर से कह दो कि मस्ताने तुझे सलाम कर रहे हैं। उस कुर्बानी की ईद से कह दो, उस कुरान की शमा से कह दो, रिजवान के फक्र से कह दो कि मस्ताने तुझे सलाम कर रहे हैं। ए हमारे शाह हुसाम अल दीन, ए तमाम ओलियों की शान, ए सारी जानों की बेदारी के सबब, मस्ताने तुझे सलाम कर रहे हैं। एक मस्ताना तुझे सलाम कर रहा है, चुपके से तुझे पैगाम भेज रहा है। जिसका तूने दिल चुरा लिया, वे अपनी जान को भी तेरा गुलाम बना रहा है। ए तू जिसने वजूद को बेवजूद कर दिया, एक मस्ताने का पैगाम सुन। वे मस्ताना जो खुशी खुशी तेरे इश्क के जाल में फंस गया है। ए आशिकों के आसमान, ए आशिकों की जानों की जान, तेरी नेकी तुझे आशिकों के बीच कामयाबी की खुशी बख्शती है। ए हर लब की चाशनी, ए हर मजहब का किबला, चांद हर रात एक दरबान की तरह तेरी छत के गिर्द चक्कर लगा रहा है। उसने खाक से जिस्म बनाए और धुएं से नक्षत्र व आसमान। ए तन की खाक और दिल के धुएं, देख वे तुझे क्या बना रहा है। एक लम्हा वे तुझे पंख दे रहा है, दूसरे लम्हा वे तुझे लंगर से बांध रहा है। एक लम्हा वे तुझे सुबह बना रहा है, दूसरे लम्हा वे तुझे
शाम बना रहा है। एक लम्हा वे तुझे हिला रहा है, दूसरे लम्हा वे तुझे हंसा रहा है। एक लम्हा वे तुझे मस्ताना बना रहा है, दूसरे लम्हा वे तुझे जाम बना रहा है। तू एक मोहरा है उसके हाथ में, कभी तू मैं कभी मस्ताना बना दिया जाता है। खुदा कसम, अगर वे मोहरा तोड़ता है तो वे तुझे मुकम्मल बना रहा है। जब तू खुद को उसके हवाले कर देगा, तेरी कभी ये कभी वो खत्म हो जाएगी। इन रंगों में रंग कर वे तुझे काबिल बना रहा है, ताकि तू मकबूल हो जाए। नूह की तरह कुछ देर के लिए तू पक्के तेज कदमों से चला, अब एक कश्ती की तरह वे तुझे बिना पैरों के चलने वाला बना रहा है। खामोश रहे, हैरत में बैठ, हैरानी व हैरत पैदा करने वाला बन जा। तू पुख्ता अल्फाज वाला मर्द है, मगर बातें तुझे नापुख्ता बना रही हैं। राह पर पानी छिड़क दो, महबूब आ रहा है। बाग को ये खुशखबरी सुना दो, बहार की खुशबू आ रही है। राह बनाओ महबूब के लिए, उस चौदहवीं के चांद सी खूबसूरती के लिए, कि वे नूर बख्श चेहरा नूर निसार करने आ रहा है। आसमान फट गया है, जहान में खलबली मची है। कस्तूरी और अंबर फैल रहे हैं कि परचमे यार आ रहा है। बाग की रौनक आ रही है, आंखों का नूर आ रहा है। गम एक तरफ हो रहा है, चांद हमारी तरफ आ रहा है। तीर रवाना हो चुका है, सीधा निशाने की तरफ जा चुका है। हम अभी तक क्यों बैठे हुए हैं कि शिकार से शाह आ रहा है। बाग सलाम कर रहा है, सरो क़याम कर रहा है। हरियाली पैदल चली आ रही है, कली सवार होकर आ रही है। मैं हैरान हूँ कि आसमान की तन्हाई में वे कैसी शराब पी रहे हैं कि रूह मस्त और बदहाल हो गई है और खुमारी में डूबी अक्ल आ रही है। जब तू हमारी गली में आता है, हम खामोश होते हैं, क्योंकि यही हमारी फितरत है, वरना हमारी बातों से तो सिर्फ गर्दो गुबार आ रही है।
वह लाल चोगे वाला जो पिछले साल चांद की तरह जाहिर हुआ था, फिर इस साल हरे चोगे में जाहिर हुआ है। वे तुर्क जिसे तुमने पिछले साल लूटते देखा था, फिर इस साल एक अरब के लिबास में जाहिर हुआ है। हालांकि उसका लिबास दूसरा है, फिर भी यार वही है। अपना लिबास बदल कर वे फिर जाहिर हुआ है। हालांकि बोतल बदल गई है, फिर भी शराब वही है। देखो, शराबी के लिए वे मैं फरोश किस खूबसूरती से जाहिर हुआ है। ए लोगों, तुम्हें गुमान था कि मशालें बुझ गई हैं। देखो, इस राज भरे झरोखे में एक मशाल जाहिर हुई है। ये गजल तनासुख की नहीं, ये है मुकम्मल वहदत की, जो उस बेकिनार समंदर के जोश से जाहिर हुई है। एक कतरा जो उस समंदर से हुआ जुदा, फिर भी उससे नहीं वे जुदा। उस कुम्हार की मिट्टी से आदम जाहिर हुआ है। गर शम्स डूब गया, वे फना नहीं हो गया। दूसरे घर से जगमगाता हुआ चांद जाहिर हुआ है। बातें छोड़ो, अपनी नजर के आईने से देखो। इन बातों से शको शुबहा और मसले जाहिर हो गए हैं। तबरीज का शम्स अल हक आ पहुंचा है। ऐलान कर दो, पाकीज़गी के घेरे से राज भरा चांद जाहिर हुआ है। तकदीर से अनजान बंदे तदबीर करते हैं, लेकिन खुदा की लिखी तकदीर के आगे तदबीर क्या कर सकती है। कमज़ोर नज़र वाला बंदा जो देखता है, वह साफ नहीं होता। वह चालाकी करने की कोशिश करता है, लेकिन खुदा के किए से अनजान होता है। उसे लगता है कि उसने सही कदम उठाए, लेकिन कौन जानता है कि वे उसे कहां ले जाएंगे। झगड़ों में मत पड़, इश्क की वादी की तलाश कर। ये वादी तुझे मौत के फरिश्ते से छुड़ा लेगी। तू शाह का शिकार बन, इतना शिकार मत कर, क्योंकि मौत का बाज तेरा सारा शिकार वापस ले लेगा। खामोश हो जा, ऐसी जगह की तलाश कर जहां तुझे सुकून मिले। शाह तुझे वहीं बिठाएगा जिस जगह को तू चुनेगा। इस जहान में अंगूरों अंगूर के बागों
या शराब से पहले हमारी रूह उस दायमी शराब के नशे में चूर थी। मंसूर की मुश्किल और इल्जाम से पहले उस बगदाद में जो रूहों की दुनिया है, हम अनाल हक का नारा लगा रहे थे। नफ्से कुल के मिट्टी पानी से कायनात बनाने से पहले हम हकीकत के महखाने में बेइंतहा खुशी और ऐश में डूबे हुए थे। एक जहान की तरह थी हमारी रूह और आफताब की तरह थी हमारी रूह की जान। रूह की शराब में वे जहान गर्दन तक नूर में डूबा था। ऐसा कि उन्हें मस्त कर दे जिन्हें अपने मिट्टी पानी का गुरूर है, ताकि हर कोई जान जाए कि वे किस दौलत से दूर था। उस साकी पर मेरी जान कुर्बान है जो रूह की राह से आ रहा है, ताकि हर एक पर से नकाब हट जाए जो छुपा हुआ था। उस साकी के सामने हमारे मुंह खुले रह जाते हैं जिसने बिना खुमार वाली शराब और बिना शहद की मक्खी के शहद बनाया था। ऐसा कि हमारा मुंह बंद रखना, वरना वह खजाना जाहिर हो जाएगा जो सातवीं जमीन में छुपा हुआ था। ए तबरीज के शहर, अगर तुझे उसकी खबर है तो हमें उस वक्त के बारे में बता जब शम्से दीन बगैर शम्से दीन के मशहूर था। मेरे दिल में तेरे ही ख्याल हैं, मेरे सर में तेरा ही दीवानापन है। तेरी जुदाई के गम में मुरझाया मेरा चेहरा पीला पड़ गया है। मेरा सर तेरे जमाल में मस्त है, मेरा दिल तेरे ख्यालों के जाल में फंसा है। मेरी आंखों के मोती तेरे समंदर की तह पर निसार हैं। हर नजराना जो तुझसे पाया, मैंने तेरे ख्याल को सुपुर्द कर दिया, क्योंकि तेरे मिठास भरे ख्याल में तेरी शानो शौकत तेरी ही पहचान है। मैं गलत हूँ, तेरे ख्याल जैसा कोई और ख्याल नहीं। इसकी सारी खूबियाँ और खूबसूरती तेरी ही दी हुई बख्शीशें हैं। 100 पतियों वाले गुलाब ने शर्म से तेरे सामने अपनी सारी पत्तियां झाड़ दी, क्योंकि उसे ये गुमान हो गया था कि वे तेरे हसीन चेहरे जितना खूबसूरत है। चीड़ का पेड़ तेरा गुनहगार है, उसने तेरे सामने अपना सर नीचा कर लिया। ये सोचकर वे खता कर बैठा
कि वे तेरे जैसा बुलंद है। तेरे अजीजों के दिलो जान जोहरा के चेहरे की तरह रोशन हैं, फिर भी ये चांद की तरह घुलते जाते हैं, क्योंकि ये तुझे पाने की तमन्ना रखते हैं। मेरा दिल इश्क की आग पर रखा हलवे का बर्तन है। अगर ये शोलों में जलता है तो क्या उसके अंदर तेरा हलवा नहीं रखा है? क्योंकि तू हाथ थामने वाला दोस्त है, इसलिए हर जगह तेरा ठिकाना है। सुकून है उन्हें जो खुद से बेखबर हैं, मगर तेरे ठिकाने की खबर रखते हैं। अगर तू मेरे लिए दरवाजा नहीं खोलेगा तो मैं छत की राह से अंदर आ जाऊंगा कि तू वे लतीफ़ जान है जिसके दीदार की मैं चाह रखता हूँ। मैं 200 छतों पर चढ़ जाऊंगा और 200 फंदों में फंस जाऊंगा। मैं क्या करूं? मेरी जान का हिरन तेरी ही चारागाह की चाह रखता है। खामोश ए दीवाने आशिक, तू खून के आंसू पी लेना, मगर शेर न कहना कि इस जहान का जर्रा जर्रा अपने अंदर तेरे जैसा गम और हाहाकार रखता है। तू तबरीज चला जा ए दिल, उस मेहरबान शम्स अल हक के पास। जब तुझे उसका ख्याल आए तब समझ लेना कि उसने तुझे याद किया है। मुस्कुराहट तेरी रहमत का किस्सा कहती है, चीख पुकार तेरी ताकत की शिकायत करती है। इस जहान में मिलने वाले एक दूसरे से उलट ये दो पैगाम एक ही दिलबर का किस्सा बयान करते हैं। गाफिल को इस तरह तेरी रहमत से धोखा होता है कि वे तेरी ताकत का ख्याल ना करके गुनाह कर बैठता है। किसी और को तेरी ताकत ना उम्मीद कर देती है और वे पूरी मायूसी में डूब जाता है। एक मेहरबान हमदर्द की तरह इश्क दोनों तरह के गुमराह लोगों की हिफाजत करता है। ऐ खुदा, हम इस इश्क के शुक्रगुजार हैं जो बेइंतहा रहमतें बख्शता है। हमारे शुक्र करने में जो कुछ भी कमी रहती है, इश्क हमारी शुक्रगुजारी की कमी को पूरा करता है। इश्क हमारी जिंदगी को बेहद और लाइंतहा बनाता है। ये इश्क होजे कौसर है या आबे हयात। इश्क सच और मुजरिम के बीच रसूल की तरह है। ये बस दौड़ते हुए खबरें फैलाता है। बस कर, एक के बाद एक निशाना ढूंढ। इश्क खुद
अपने निशान खोल कर बयान करता है। हंसने वाला गुलाब ना हंसे तो और क्या करे, अपनी खुशबू का झंडा बुलंद ना करे तो और क्या करे। हंसने वाला अनार मुंह खोल कर हंसता है, अगर उसकी खुशी छिलके में ना समाए तो वे क्या करे। चमकता हुआ चांद अपनी खूबी व नाच के सिवा और क्या दिखाए, वे और क्या करे। सूरज अपनी तपिश और रोशनी क्या यूं ही नहीं दे देता, फिर वे इस अनोखे गुंबद को ना दे तो और क्या करे। साया जब उगते सूरज की शान देखता है, तब सिजदा ना करे, उसके आगे ना झुके तो और क्या करे। तेरे कुर्ते की मीठी खुशबू के लिए आशिक अपना कुर्ता ना फाड़े तो और क्या करे। जब तू एक मुर्दे के पास से गुजरता है, वे ना हो जिंदा ना आए हरकत में तो और क्या करे। तेरे गम की गिरफ्त में मेरा दिल एक चंग जैसा बन गया है, ये ना मचाए शोर ना झूमे उमंग में तो और क्या करे। शाह सलाह अल दीन शेर है खुदा का, वे ना करे शिकार या ना मारे दहाड़ तो और क्या करे। फिर खुश नसीबी का आफताब आसमां में निकल आया, फिर सब जानों की आरज़ू जान की राह से आ गई। फिर उस रिजवान की रजा से जन्नत के दरवाजे खुल गए, हर एक रूह गर्दन तक हौज़े कौसर में डूब गई। फिर वह शहंशाह अंदर आया जो सब शाहों का किबला है, फिर वह चांद निकल आया जो तमाम चांदों से बेहतर है। सारी परेशानियां और दीवानगी घोड़ों पर सवार हो गई कि वे शाह वे लासानी सवार लश्कर के दिलों में आ गया। अंधेरी खाक के जर्रे हैरान व दंग रह गए, ला मकान से ये सुनकर उठो कयामत आ गई। वे बेमिसाल सदा आई, न अंदर से न बाहर से, न दाएं से न बाएं से, न आगे से न पीछे से। तुम पूछते हो ये किस तरफ से आ रही है, जहां से उसकी तलाश और तमन्ना आती है। कहते हो अपना रुख उस तरफ कर जहां सर के रास्ते से ये आ रही है। तुम पूछते हो
किस तरफ मुंह करूं? उस तरफ अपने सर के अंदर जिस तरह से मेवे को पुख्तगी मिलती है, जिस तरफ से पत्थरों में भी मोती की खूबियां आती हैं, जिस तरफ से खिज्र का साथ पाकर सूखी मछलियां जिंदा हो जाती हैं, जिस तरफ से मूसा का हाथ चांद की तरह रोशन हो गया, जिस तरफ एक काफिर मुश्किल के वक्त मुंह करता है, जिस तरफ से उसे एतबार आता है, जब इस तरफ वे दर्द व तकलीफ में होता है। उस दर्द में रहो ताकि वे दर्द तुम्हें रास्ता दिखा दे, वह रास्ता जो उस दर्द से बेबस हुए को नजर आता है। दस्तूर नहीं है जान का कि उसका बयान करे, वरना हर काफिर कुफ्र से निजात पा लेता। मेरे दिल की ये जलन जलती हुई शमा की तरह आई है, ये हुक्म मेरे सर पर रखे शान के ताज की तरह आया है। उस अजीम बादशाह ने दरवाजा बखूबी बंद किया हुआ था, इसे खोलने के लिए वे आज आदम का लिबास पहनकर आया है। ए तबरीज के शम्स अल हक, तेरे आफताब के सामने मेरी जान पूरी अजीजी में एक जर्रे से भी कम है। तेरी खुमार भरी आंखों के आगे क्या दिल का करार कायम रह सकता है? क्या तेरे चांद से चेहरे का मुकाबला ये चांद कर सकता है? जब तेरी चाहत का गवैया खुशी का चंग बजाने लगे, तो क्या जोहरा आसमां में अपने काम में मसरूफ रह सकती है? जब लूटने वाला तेरे जमाल का लश्कर हर तरफ से आकर हल्ला बोले, तो क्या कहीं भी कोई शहर या इलाका महफूज रह सकता है? जब जिंदगी को बढ़ाने वाला तेरा गुलाब का बाग मेरी जान के बाग में हंस रहा हो, तो क्या गुलाब होश में रह सकते हैं या कोई कांटा कांटा रह सकता है? जब तेरा महबूब वे शाहे इश्क अपना जासूस किसी दिल में भेज दे, तो क्या सिवा इश्क यार के उस दिल में और कोई रह सकता है? वे क्या खुशगवार वक्त होता है जब खुशकिस्मती से अचानक रूह तुझे अपनी आगोश में ले लेती है और तेरा जिस्म पीछे रह जाता है। जब सर में ऐसे महबूब की खुमारी भर जाए, तो फिर भी दिल क्या खुशकिस्मती और शोहरत की तलाश में रह सकता है? क्या ऐब
व शर्मिंदगी रह सकती है। मैं खुदा से ये मांगता हूँ कि तबरीज का शम्सल हक मेरे दिल की गुफा को रोशन करे और अपने गुफा वाले यार के साथ बरकरार रहे।